इस औषधि के बारे में क्या बताना चाहते हैं आप? इसके बारे में बताऊंगा मैं। ये है तुलसी। ये भारतवर्ष में हर जगह मिलता है और ये पूजनीय पौधा है। तो इसका मैंने 2 वीडियो दे दिया है और तीसरा वीडियो देंगे मुहासों के लिए। इनके चेहरों पे मुहासे हो जाते हैं तो करना क्या है, तुलसी के पत्तों का रस और नींबू का रस बराबर मिलाकर चेहरे पर लगाएं तो मुहासे ख़त्म हो जाते हैं। मुहासे ख़त्म करने के लिए ये एक रामबाण दवा है, तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं और हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करें और चैनल को फॉलो करें। नमो बुद्धाय।